बस ठीक है ठीक है। बस ऐसे ही थकान है बस। क्या रे, नाड़ा ढीला हो गया क्या? अरे नहीं साहब, लगता है पतले हो गए, वजन कम हो रहा है। सब बहाने हैं, ठीक से काम करो। बच्चा रो रहा है आपको देख के, हाथ रख के खांसिए। अरे सुनते हो, खिड़की खोल दो, सारा धुआं धुआं हो रहा है। मार डालोगी क्या? टीबी या फिर ट्यूबरकुलोसिस एक संक्रामक बीमारी है जो हवा के माध्यम से फैली जाती है। लोग जब खांसते हैं, हंसते हैं या फिर बात करते हैं, इस तरीके से टीबी हवा में जाता है और फैलता है। टीबी कम हवा वाली जगह या फिर बहुत भीड़ भाड़ वाली जगह पे पाई जाती है। सब बैठिए। नमस्ते डॉक्टर। नमस्ते। लेकिन टीबी पूरी तरीके से ठीक होने वाली बीमारी है। सरकारी हॉस्पिटल्स में टीबी का इलाज फ्री में होता है। टीबी का मरीज अगर 6 से 9 महीनों का कोर्स ठीक से ले ले तो उसकी बीमारी ठीक हो सकती है। अब ये 3 सप्ताह हो रहे हैं, खांसी बहुत आ रही है, जा ही नहीं रही है, पता नहीं क्या हो रहा है। खाने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है। तो आपके सिम्टम्स देख के मुझे लगता है कि आपको टीबी है। तो इसके लिए पहले आपका जांच किया जाएगा। उसका जो टेस्ट का रिपोर्ट आएगा उसके हिसाब से मैं आपको कुछ दवाई दूंगी।
डॉक्टर टीबी। टीबी एक इन्फेक्शन है जिसमें आपको बहुत समय तक खांसी होते रहती है, बहुत कमजोरी लगती है और इसमें वजन अचानक से कम हो जाता है। तो मैं आपको कुछ दवाइयाँ लिख के दे रही हूँ। एंटीबायोटिक्स है जो आपके टीबी इन्फेक्शन को कम करेंगे और आपकी सेहत को बेटर करेंगे। अरे सुनते हो, खाना लगा दो।